किसी और से दिल लगाने की फुर्सत नहीं, हम दिल लगा बैठे हैं इन लोहे की मशीनों से। किसी और से दबके क्यों चलेंगे जब रोटी कमाई है खून और पसीनों से। और जिंदगी बहुत खुशहाल होती है ड्राइवरों की, बस ऊपर वाला बचा के रखे एक्सीडेंट, आरटीओ और इन हसीनों से। के जल्बों